ये इस टायर का सीरियल नंबर है। सीएट कंपनी का टायर है। 295/90 विन माइल X3R। इस टायर के अंदर दिक्कत मैं बता रहा हूँ आपको। ये टायर देखिए यहाँ से क्रैक हो गया है अंदर की तरफ से। देखिए ये ऊपर तक चला गया है, यहाँ तक आ गया है। ये टायर बिल्कुल नया है। ये पकड़ना ज़रा उस्ताद इसको। टायर बिल्कुल नया है, ये नई गाड़ी के साथ में रिसीव हुआ है। ये इस टायर का सीरियल नंबर है। ये इस टायर का सीरियल नंबर है। सीएट कंपनी का टायर है। टायर साइज़ है 295/90R20। विंड माइल X3R मॉडल है। रेडियल टायर है ये। और इस टायर में देखिए ये अंदर की तरफ से क्रैक है। देखिए ये अंदर की तरफ से क्रैक है। ये अंदर की तरफ से क्रैक है। इसका अंदर का पोर्शन भी दिखा देता हूँ मैं आपको। ये देखिए इसके जस्ट पीछे की तरफ का पोर्शन है। यहाँ अंदर की तरफ कोई निशान वगैरह नहीं है कोई इसके ऊपर। और बाहर की तरफ से ये